કેવીની ક્લાસ યુટ્યુબ ચેનલમાં આ સરે મિત્રોનું હું દિલથી સ્વાગત કરું છું આજે વિદ્યાર્થી મિત્રો વાત કરવાના છીએ ધોરણ છ માં આપણી હિન્દી વિષયનો પાઠ નંબર એક છે ઇતની શક્તિ હમે દેના દાતા જે મિત્રો કાવ્યનું આપણે આ વિડીયોમાં સ્વાદ્ય સોલ્યુશન સચોટ સાચું અને સંપૂર્ણ સોલ્યુશન કરીશું તો ચાલો વિદ્યાર્થી મિત્રો વિડીયોની શરૂઆત કરીએ તેના પહેલાં તમે ખાસ કરીને ચેનલમાં નવા આવેલા હશો तो मार वाला विद्यार्थी मित्रों चैनल ने अवश्य सब्सक्राइब कर वीडियो ने लाइक और शेयर करने न भूलता तो मित्रों हिंदी विषय अंदर अपनी कव्य एक इतनी हमें देना दाता जेना स्वाध्य प्रश्न एक है निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर दीजिए जेनी अंदर प्रश्न मित्रों एक मन का विश्वास कमजोर होना ऐसा कवि क्यों कहते हैं तो अँ आप जवाब थे कि लोग भगवान की शक्ति पर विश्वास करते हैं वे मानते हैं कि भगवान दयालु है सबका रक्षक है भगवान के लिए कुछ भी असंभव नहीं है आज दुनिया में अत्याचार बढ़ते जा रहे हैं साधारण आदमी उन्हें रोकने में असमर्थ है इन अत्याचारों का अंत होता दिखाई नहीं देता कभी भगवान से प्रार्थना करता है कि ऐसे समय में हमें हमें वे अपनी शक्ति का परिचय दे ताकि उनके प्रति लोगों का विश्वास कम न हो बीजो मित्रों प्रश्न छे धरती पर हर तरफ क्या है और क्यों है जवाब धरती पर हर तरफ जुल्म और बेबसी है हर आदमी डरा डरा सा है कोई ऐसी शक्ति दिखाई नहीं देती जो आत्माचारियों का सामना करे और उन्हें लोगों को सताने से रोके तीसरा प्रश्न है हम जगत में क्या अर्पण करना चाहते हैं और क्यों जवाब हम जगत में सुख शांति और मैत्री भाव अर्पण करना चाहते हैं आज जगत में बुराइयों बढ़ रही है जीवन में सुख शांति का अनुभव है लोग एक दूसरे के शत्रु बन रहे हैं वे एक दूसरे से बदला लेने के लिए तत्पर हैं इसलिए इस अशांत और दुखी जगत को हम सुख शांति और प्रेम और मैत्री अर्पण करना चाहते हैं चौथा प्रश्न तो है हम सभी क्या हम सभी को क्या बांटना चाहती और क्यों जवाब मित्रों कि हम सभी को खुशिया के फूल बांटना चाहते हैं अपने आसपास के लोगों को सुखी बनाना हमारा कर्तव्य है उनको आनंदित देकर देख कर हम हमें भी आनंद होगा उनके जीवन में कटे हो आ, कटे होंगे तो उन कांटों की चुभन हम भी महसूस करेंगे इस दर्द से बचने के लिए हम उनके सबको खुशियों के फूल बांटेंगे पांचवा प्रश्न है सबका जीवन ही बन जाए मधुबन का भावार्थ क्या है जवाब मधुबन का अर्थ है बग व बगीचा जिसमें सुंदर और खुश खुश खुशबूदार फूल खिले हो हम हमें सबको खुशियाँ के फूल बांटने चाहिए ये फूल पाकर लोगों के चेहरों पर उदासी नहीं रहेगी उनका मन प्रसन्नता से भर जाएंगे वे आनंद और उल्लास का अनुभव करेंगे इस प्रकार उनका जीवन सुखी बन जाएगा एना पी प्रश्न मित्रों नीचे दिए गए खाली स्थानों में उचित शब्द भरते हुए वाक्यों का पूरा कीजिए अहमने जो अलग अलग मित्रों शब्द आप खलगिया पूर्ण करवाग्या में तेज है खालग्या खेल में नहीं तो लेकिन खेल में नहीं रीते बीजी खाल क्या है रोहित बहुत तेज भागा क्योंकि वह गाड़ी पकड़ना चाहता था तीसरा सुरेश को बुखार था फिर भी वह स्कूल गया चौथा मैं समझता हूँ कि वह क्या कहना चाहता है पांचवा आप चाय पसंद करेंगे या कॉफी छठा मैंने सुबह ही कर ली ताकि शाम को खेल सातवा अध्यापक रुक गए और लड़के के बोलने की प्रतीक्षा करने लगे प्रश्न त्रन उदाहरण देकर अनुसार विशेषणों का उपयोग करके वाक्य बनाइए उदाहरण से कुछ कुछ कपड़े गंदे हैं तेज रीति सुंदर तो सुंदर चित्र सबको अच्छा लगता है चार गाय के चार पैर होते हैं उसका उसका भाई विदेश गया थोड़ा मुझे थोड़ा पानी चाहिए लाल दीदी को लाल गुलाब पसंद है तीसरा तीसरा कमरा खाली था पंद्रह एक पक्ष में पंद्रह दिन होते हैं प्रश्न नंबर चार संयुक्त अक्षर से शब्द बन बनाकर वाक्य में प्रयोग कीजिए अँ उदाहरण आपेलू है कू बता तो क तो धक्का उसने मुझे धक्का मारा एवं रीते चू बता च तो च तो कच्चा यह आम कच्चा है तो बता तो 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 कुत्ता तो कुत्ता वफादार जानवर है न बता न तो नौ अन अन खेत में पैदा होता है द तो द्व बुद्ध तो यह भगवान बुद्ध की मूर्ति है द वता व तो द्व विद्वान यह विद्वान पुरुष है सुवता विश्व तो विश्व तो स्व तो विश्व था बराबर तो विश्व में शांति होनी चाहिए तो असह्य आज असह्य गर्मी है दता म तो चरण पद्म जैसे है बराबर प्रश्न मित्रों पांचे निम्नलिखित प्रश्न के उत्तर लिखिए जेम पहला प्रश्न है हमें कैसे रास्ते पर चलना चाहिए और क्यों मित्रों हमें नेक यानी अच्छाई के रास्ते पर चलना चाहिए क्योंकि इससे जीवन में सुख और शांति मिल सकती है बीजूचे आने वाला कल कैसा होगा तो आने वाला कल बीते हुए कल से अच्छा होगा तीसरा हम ईश्वर से कैसी जिंदगी की कामना करते हैं जवाब हम ईश्वर से कामना करते हैं कि वह हमें जितने भी जिंदगी दे वार भली हो चौथा हमारे मन में कैसी भावना नहीं होनी चाहिए तो हमारे मन में किसी से बदला लेने की भावना नहीं होनी चाहिए पांचवा हमें किसके बारे में सोचना चाहिए जवाब हमें यह नहीं सोचना चाहिए कि हमें दूसरे से क्या मिला है बल्कि यह सोचना चाहिए कि हमने दूसरे के लिए क्या किया है छठा हमारा मन पावन किससे बनेगा तो हमारा मन करुणा के जल से पावन बनेगा सातवा कविता में कैसा जल बहाने की प्रार्थना की गई है और क्यों जो जवाब कविता में करुणा का जल बहाने की प्रार्थना की गई है क्योंकि उससे हम सबका मन पवित्र बनेगा आठवां किसकी रचना का अंत नहीं होना चाहिए तो ईश्वर की बनाई हुई रचना का अंत नहीं होना चाहिए प्रश्न मित्र छह उदाहरण के अनुसार सम्मान कि तुकान शब्द पढ़िए या मित्र उदाहरण छे लड़ाई तो उतराई कमाई बुनाई धुलाई पटाई नशीलाई तो ये मित्रों लताए तो लताए तो कथाएं प्रथाए व्यथाए सुंदरता मानवता सफलता श्रेष्ठता ये ग्वालिन तो मालिन तेलिन दर्जीन लिखावट तो बनावट सजावट रुकावट सुनकर लिखकर बटकर कहकर चिड़िया तो गुडिया बुढ़िया अने चुड़िया तो आई रीते बन सत नीचे दिए गए चित्र को देखकर चित्र का वर्णन अपने शब्द में क्ये मित्रों सरस मजा चित्र है छोरा पतंग चा बराबर एक नदी है સા ત્યાં છોકરાઓ રમી રહ્યા છે નાળિયેરનું વૃક્ષ છે એક ઘોડી તરી રહી છે બરાબર ચાલો અલગ અલગ રમતો પણ રમી રહી છે તો આ આનો આપણે એક મિત્રો સરસ મજાનું ચિત્રનું વર્ણન કરીએ કે ਇਸ ચિત્રમાં સમુદ્ર કે તટકા દ્રશ્ય દેખાઈ ગયા છે સમુદ્રમાં એક नाव છે ਜਿਸકા પાલ પર ધ્વજ ફહર રહી છે બે વ્યક્તિ নৌকা विहार કર રહે છે એક लड़का તેર رہا છે एक लड़का गेंद से खेल रहा है उसके पास एक महिला खड़ी है तट पर एक लड़का पतंग उड़ा रहा है एक लड़की हाथ में थैली लिए घूम रही है दो लड़के रेत से घरों घरों दे बना रहे एक गुब्बारे वाला खड़ा है एक लड़की मुंह से अ फूक कर गुब्बारे में हवा भर रही है आइसक्रीम वाला गाड़ी लेकर खड़ा है एक महिला उससे आइसक्रीम खरीद रही है पास में उसका बच्चा खड़ा है तरफ कोने में छतरी के नीचे मेज कुर्सी दो व्यक्ति बैठे पास में मनुवाद करने आपेलो बराबर फकड़ो एक चिड़िया पेड़ पर रहती थी तो आ फकर ना अपने भाषा में आ रीते अनुवाद करो एक चिड़िया पेड़ पर रहती थी एट चकली वृक्ष पर रहती थी उसका घोसला पेड़ पर था वृक्ष पर में उसके तीन बच्चे थे, तो मा तेना बच्चा था। अपने बच्चों के साथ रहती थी। एक दिन दिवस शिकारी ते वह चिड़ियों को मारना चाहता था ते चकली ने अः मारवा मारी ना इच्छो हो चिड़िया ने बच्चों को घोंसले से सिर नाचा કર બેટની કો કહા ચકલી ને બચાને માળા માં માયુ નીચે મોઢું નીચે રાખીને બેસવાનું કહ્યુ વ ખુદ વહા સે ઉડ ગઈ ઓર પત્તો મે ચીપકર બેઠ ગઈ તે પોતે ત્યાં થી ઉડી ગઈ અને પાંદડા માં છુપાઈને બેસી ગઈ શિકારી ચીડિયા કો ન દેખકર વહા સે ચાલા ગયા ચકલી ને જોઈને ચકલી ને ન જોઈને શિકારી ત્યાં થી જતો રહ્યો બરાબર ચાલો આવી રીતે આપણે અનુવાદ કરી શકીએ प्रश्न नौ छे मित्रों निम्नलिखित काव्य पंक्ति का भावार्थ लिखिए पहलू होना किसी को किसी से भावना मन में बदले की होना लेकिन हम में, हम हम में में से से किसी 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 की की किसी दुश्मनी न हो और अगर हो तो हमारे मन में उसका बदला लेने की भावना पैदा ना हो बीजू अपने करुणा का जल तू बहा के कर दे पावन हर एक मन का कोना लेकिन તો આપણી કરુણાકા જલ બહા હમ સબકી મનકા હરના પવિત્ર કરી દે બરાબર તો મિત્રો આવી રીતે તમારું જે સ્વાધ્યાય સોલ્યુશન છે એનું આપણે સોલ્યુશન કર્યું અમે આશા રાખીએ છીએ તમને આપણો વિડીયો ખૂબ જ ઉપયોગી નીવડશે અને ખાસ વિડીયો ગમે હોય તો મિત્રો લાઇક શેર અને સબસ્ક્રાઈબ કરવાને પણ ન ભૂલતા